अनदर अनबॉक्सिंग वीडियो है ये। तो गाइस आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ अपना फेयर का कंपोस्ट बॉक्स। तो एक मिनट में कितना तक है तो मैं थोड़ा ये ओके। तो मैं इसको बहुत ज़्यादा आपने अभी प्राइस तो देख ही लिया होगा। तो उसकी प्राइस है, अब खुद ही जाके देखो, मैं क्या बताऊँ आपको खुद नहीं जानकारी था। ओके सॉरी गाइस। तो अभी हम इसको खोलते हैं। ओह माय गॉड, कितना प्रीमियम है। फर्स्ट हमें इसकी ये टेप नीचे गिरा दी हमने, ठीक है। ये तो 10 मीटर की स्केल मिलती है और करके एक इरेजर मिलता है। और हाँ, जल्दी से लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो इस वीडियो को, इसको भी लेना है। ये इसको हम बाजू में रखते हैं और हमें एक मिनट टीवी नाही चालू केलाय, वीडियो बनवतोय मम्मी चला रही है मेरी, तो टीवी बंद करने का। तो ये आप देख सकते हैं, मेरे को पिंक कलर का मिला है। पिंक कलर का नहीं है और ये कमेंट करके बता दो पेन कलर है, अगर देखा जाए तो कौन सा कलर है। मुझे तो ये ग्रे पिंक दिख रहा है, अच्छा लगा ये कलर। ग्रे कलर में भी मिलता है, मुझे ये कलर अच्छा लगा था। साइड में रखते और मैं ठीक से देखा नहीं होगा तो देखो ऐसा बाहर आ रहा है। और ये है एक शार्पनर जो कि बहुत अलग डिजाइन में है। मुझे तो लगा पहले ये नॉर्मल शार्पनर होगा, लेकिन जब मैंने देखा ठीक है। फिर बाद में आपको मिलता है ये 5 अलग अलग पेंसिल। देखो इसमें आपको थॉर की मिलती है, ब्लैक विडो की मिलती है, आयरन मैन की मिलती है, कैप्टन अमेरिका की मिलती है और अपना ताकतवर हल्क की मिलती है। तो ये सब तो था ट्रेलर, बाकी मूवी अभी बाकी है। आई थिंक मुझे वो वाला डायलॉग बोलना ही पड़ेगा, तेरा ध्यान किधर है, तेरा हीरो इधर है। तो इसको बोलता हूँ मैं इसको, अरे यार ये तो गिर गया। इसके अंदर आपको मैं आपको दिखाता हूँ, 3 ऐसे ज्योमेट्री वाले ये मिलते हैं।
मुझे रेड सर्कल थैंक यू मिलता है। मैं इसको मैं रख देता हूँ और जल्दबाजी करने देता हूँ। तो मैं आपको फोटो दिखाता हूँ उसका। ओके गाइस, तो अभी आपने वो देख ही लिया होगा कि वो कैसे एडजस्ट करना होता है। तो क्या करें अब, पता नहीं तो पता नहीं, मुझे तो कुछ पता नहीं। आज से भाई मैं इसको ले जाऊंगा अपने स्कूल में यार, प्रीमियम कंपास है। मेरा तो दिल उछल गया। यूट्यूबर ने किया था कोई कंप्यूटर, मुझे नहीं पता था ये इतना फालतू है। बंद हो गया। हम इसके लिए पेंसिल रखते हैं। आज तो डाला है एग्ज़ाम, लास्ट है फिर भी कल, तो प्लीज़ आपके लिए मैंने थोड़ा चिल्लाया भी है अपना, तो मम्मी से मार भी खाया थोड़ा, तो प्लीज़ एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दो ताकि मम्मी, सारी मम्मियाँ बेटों को मारे ना प्लीज़।
मेरे मम्मी पापा घर वाले बोल रहे थे कि स्टडी कर, क्योंकि मुझे ना बहुत बोर हो रहा था और मुझे ना आपके साथ वीडियो बनाना था। तो प्लीज़ जो भी मेरे हेटर्स हैं, प्लीज़ मेरे गुड फ्रेंड बन जाओ। मैं बहुत मासूम हूँ। तो इसको मैं इधर रखता हूँ, आपको अपना बैग दिखाता हूँ मेरा। So this is my bag guys. इससे मैं छक्के मारता हूँ। ये अकेला बैट नहीं है, और एक बैट है। ये छक्के, ये मेरा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बैट है। लकड़ी का बना हुआ है बंदा, मतलब दोनों स्ट्रॉन्गेस्ट बैट है, दोनों स्ट्रॉन्गेस्ट है। एक फैब्रिक का बना हुआ है और एक वुडन का, एक प्लास्टिक का बना हुआ है। वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो वो दिखता है। तो गाइस इसके ऊपर है मुंबई इंडियंस, माय फेवरेट आरसीबी, सीएसके। ये छक्का, ये छक्का। वो मेरा गया भाई ऋषभ पंत को मैंने बॉल क्यों फेंक दिया भाई? मैंने बॉल की जगह बैट ही फेंक दिया। विराट कोहली, रोहित शर्मा, और इसको बड़ा बाबू बोला ना, मेरे हाथ गंदे हो गए यार। I am Wolverine. ये आपको एक नॉर्मल सा लग रहा होगा ना, अभी भी नॉर्मल सा लग रहा है। अब नहीं लगेगा, अब देखो। प्लीज कमेंट्स में पूछना मत, वैसे मैं कमेंट्स ऑन नहीं रखता, तो प्लीज पूछना मत कि किधर से है, हमको बहुत हंसी आएगी। वैसे भी मैं कमेंट्स ऑन कर दूँ तो फिर भी प्लीज पूछना मत कि आलू खाओगे। एक मिनट, आपको मुझे दिखाना है।
आपसे एक क्वेश्चन था, आलू खाओगे क्या? आलू खाओगे? और गाइस आपसे एक क्वेश्चन है फिर से, आपकी दीदी को जरा बुलाओ, दीदी या मम्मी पापा, नहीं दीदी को ही बुलाओ, एक काम करो दीदी को बुलाओ। हेलो बहन जी नमस्ते, आलू खाओगे? आजकल मैंने देख रहा हूँ बहुत सारे ट्रेंड चल रहे हैं, आलू खाओगे, इसलिए मैंने भी ट्राई कर लिया। आलू खाओगे? तो हाँ, सब्सक्राइबर बढ़ने चाहिए, नहीं तो आलू घुसेड़ दूंगा तुम्हारे मुंह में। और मैंने आलू रख दिया है। आलू खाओगे फिर भी? कमेंट्स में हैक करो, आलू खाओगे दूसरे यूट्यूबर्स के, आलू खाओगे? नहीं मत करो गाइस, मत करो, ये अच्छी बात नहीं है, मत करो। अगर किया तुम लोगों ने तो वही मेरे को पीट देंगे भाई, कि आलू खाओगे ऐसे करके पीट देंगे यार। छत्रपति शिवाजी महाराज सभी जो है। और हाँ, गांधी जी का शुभकामनाएं आपको। अरे हाँ, धम्मचक्र जे पण बुद्धिस्ट लोक आहेत, धम्मचक्र प्रवर्तन दिनाचा हार्दिक शुभेच्छा। देखो इधर लिखा है, दशहरा की भी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, गांधी जी का भी बहुत बहुत शुभकामनाएं, और गांधी जयंती का भी बहुत बहुत शुभकामनाएं, महात्मा गांधी का भी आपको, और धम्मचक्र प्रवर्तन दिनाचा हार्दिक शुभेच्छा। जो भी ये है बुद्धिस्ट, तो उनको त्यांना हार्दिक शुभेच्छा। मला आपण अगरबत्तीचं हे लावूया। आपने कभी स्टील ब्रेन खेला है? भाई मैं तो हर रोज खेलता हूँ स्टील ब्रेन रॉड। मैं आपको आपकी अपनी आईडी बता दूंगा रोब्लॉक्स की। अगर आपने आलू खाओगे के बाद लाइक शेयर सब्सक्राइब किया तो तभी मैं आपको बताऊंगा। हमें चाहिए 110 के सब्सक्राइबर्स, और 1 के सब्सक्राइबर्स पता नहीं सिल्वर प्ले बटन के लिए, अभी मैं छोटा हूँ, लेकिन हमें सिल्वर प्ले बटन चाहिए, उसके लिए मेरे को सब्सक्राइबर चाहिए, तो प्लीज़ सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, आलू खाओगे?